दोस्तों, मैं आप सभी को बताना चाह रहा हूँ कि खांसी अगर आए तो कौन सा सिरप पीना चाहिए। खांसी के सिरप में बेनाडिल सिरप है ये, जो खांसी, सर्दी और गले में खराश के लिए बहुत बेटर है। जिसकी कीमत 141 रुपये है। किसी को खांसी, सर्दी, जुकाम हो उसमें बहुत बढ़िया काम करता है। और किसी को अगर किसी को कफ जमा हो तो ये देखिए ब्रोजीडेक्स सिरप है। ब्रोजीडेक्स सिरप है ये, जिसको कफ जमा है उसको पीने में आराम मिले, कफ बाहर निकालेगा। इसकी कीमत 137 रुपये है। डॉक्टर रेड्डी का है ये, बहुत बढ़िया काम करता है। इसी के समीप एक और सिरप है कफ सिरप में जीडेक्स, ये ओखट कंपनी का है, बहुत बढ़िया काम करता है। इसको पीने से सर्दी, खांसी, कफ, जकड़न, सीने में दर्द, ये सब जो है सही हो जाएगा। अगर इससे आपकी खांसी नहीं सही हो तो कोरेक्स डीएक्स सिरप है ये। देखिए कोरेक्स डीएक्स सिरप है ये, फाइजर कंपनी का है और इसकी कीमत 132 रुपये में है। किसी को बहुत ज़्यादा खांसी आए तो कोरेक्स डीएक्स सिरप दीजिए, बहुत बढ़िया काम करेगा और जड़ से सिरप खांसी समाप्त हो जाएगा। इसी के जगह पे जैसे सर्दी, खांसी, जुखाम, कफ जमा हुआ है तो कोडी स्टार सिरप है, ये ब्रांड कंपनी का है, मिनकाइंड कंपनी का है। ये भी खांसी में बहुत बढ़िया काम करता है। अगर किसी को खांसी, जुखाम, कफ जमा हो उसके लिए बहुत बेटर काम करता है। ये भी ब्रांड कंपनी का है, ये मैकबेरी सिरप है। अगर किसी को खांसी एकदम बिल्कुल न ठीक हो, मान लीजिए कोरेक्स पी लिए हैं, बेनाडिल पी लिए हैं, अगर न ठीक हो तो उसके जगह पे मैकबेरी एक बार ज़रूर पी के देखें। ये खांसी का सिरप है, कफ सिरप है, डेक्सामेथासोन इसमें मिला हुआ है। हाइड्रोक्लोराइड, एम्ब्रोक्स हाइड्रोक्लोराइड और जो कि बहुत बढ़िया काम करता है मैकबेरी सिरप, जड़ से समाप्त कर देगा खांसी। 5 फाइल कोई पी ले अगर 6 महीने से खांसी आती हो तो।